दोस्तों कोई भी बुलेट लेता है गर्दा उड़ाने के लिए, लोग कहते हैं गर्दा कैसे उड़ेगा। आइए हम इस वीडियो में आपको दिखाते हैं कि बुलेट से गर्दा उड़ता है कि नहीं। चलिए साइलेंसर के पास है, देखिए गर्दा इसको उड़ाकर दिखा रहा है। देखिए दोस्तों गर्दा उड़ाकर हमने दिखा दिया। लोग बुलेट इसीलिए लेते हैं गर्दा उड़ाने के लिए।